रेत अभी प्यासी है। ओस से भीगा वह कमरा लगा हवा ने मुट्ठी में मनुष्य को दबोच लिया है। मौसम की वह नमी अचानक कमरे में बौछारों को ले टपकी। यह अचानक शब्द बहुत से हालात पर हावी रहता है। कोई किसी से अपना दर्द नहीं बांटता। बस बादल देख कोई अपनी गगरी भी नहीं फोड़ता। मैंने टेबल पर रखा कागज का वह पर्चा उठाया जिसने मेरे जीवन की धारा मोड़ दी थी। बस हाथ यूं ही कागज पर रेंगते रहे। मन तो बादलों संग दूर उड़ने को आतुर था। आज जान पाया हूँ कि सागर के इतने करीब रहकर भी रेत इतनी प्यासी क्यों है। उस कागज पर लिखे अक्षर मेरी वेदनाओं को मतने लगे। शब्द भी अपने अर्थों का शोक मनाते रहे। रिश्तों को बांधने में कई सदियां बीत जाती है, पर टूटने में एक पल लगता है। मैं अपने आप ही सवालों के घेरे में घिरा हूँ। यही मेरी खता थी कि मानवी के प्यार में मैं दीवाना बना। मानवी मेरा पहला प्यार और मैं बस उसका दीवाना। मेरा पिता सरकारी स्कूल में साइंस के टीचर थे और मैं बेचारा एक प्राइवेट कंपनी में इंजीनियर। बस यहीं पर मार खा गया। उसके पिता कपड़ा मिल के मालिक और देवेश इन सब का इकलौता वारिस। जानता हूँ यादों से बंधे लोग कभी अतीत का हिस्सा नहीं बन सकते। इस तरह पहले प्यार को मन के किसी तहखाने में दफनाना कहाँ की कारीगरी है। मानवी की चुपचाप मंदिर में विहार रचाने की जिद मुझे जची नहीं। चाहता था कि बुजुर्गों के आशीर्वाद के साथ ही अपना नया जीवन शुरू करें हम दोनों। सच कहने की खातिर जाने कितने दर्पण टूटे। मैंने खिड़की के बाहर झाँका। बादलों का एक झुंड मेरे करीब झुकाया। मैं उनकी बनती बिगड़ती तस्वीरों में मानवी को तलाशता रहा। भीगे बाल लिए छत पर खिलखिलाकर हंसती मानवी, मेरे गले में बाहें डालकर झूलती मानवी, मदमस्त आंखों से बहुत कुछ कहती मानवी, कभी समंदर किनारे मौजों से अटखेलियाँ करती मानवी। जाने कितने रूप बनते चले बादलों के। कभी कभी मुझे बड़े ही बेतुके सपने आते, जैसे मैं बेतहाशा भाग रहा हूँ। सामने अथाह सागर है जो बेहद खूबसूरत तो है लेकिन उतना ही डरावना भी, जैसे उसकी गहराई मुझे पुकार रही है। मेरा पैर फिसला और मैं मानवी का ठहाका मारकर हंसना। बहुत बात में जाना कि क्या हर बार मैं यही रेत सा प्यासा लहरों के थपेड़े झेलता रहा। हर बार लहरें आकर वापस मुड़ जाती और मुझे अपना वजूद हिलता नजर आता। उसकी सहेली मीना का लाया वो खत आज भी नागफनी सी गहरी चुभन देता है। पत्र क्या था? एक सीधा साधा ऐलान, प्रिय देवेश, मरते पिता की आज्ञा की अवज्ञा करना मेरे लिए नामुमकिन था। तुम संग बिताए वो हसीन लम्हे मेरी धरोहर है। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। तुम्हारी मानवी। सुनाता सपने कभी साकार नहीं होते। अब माजी के खंडहर चीख चीख कर कह रहे हैं, मूर्ख देवेश, तुम्हारा गिरना। मानवी की वो क्रूर हंसी। सब सच में बदल गया। अंदर से एक रुलाई फूट रही है। आज भी मानवी का वो खिला खिला चेहरा। सोच रहा हूँ बादलों की तरह इंसान भी कितने रूप बदलते हैं। क्या आज भी भीगा भीगा सा है दामन दरवाज़ों का? शायद फुट फुट कोई रोया है रात भर।